बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप सो कि आप सब खैरियत से होंगे। जी आज मैं आप लोगों के लिए होम रेमेडी लेकर आई हूँ और ये रेमेडी बदलते हुए मौसम से रिलेटेड है, क्योंकि आजकल गर्मियों से सर्दियाँ आ रही हैं तो ये मौसम बदलता हुआ मौसम बड़ा ख़तरनाक होता है बड़ों और बच्चों के लिए, क्योंकि ये जाते हुए अपने साथ नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, क्योंकि एक मौसम जा रहा है एक मौसम आ रहा है तो ये सारी बीमारियां भी साथ लेकर आता है। तो ये बार बार ये चीज़ें हो जाती हैं जिसका सब टेम्परेचर हो जाता है, और मेडिसिन्स खाने से तो और जिस्म में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। तो बेहतर तरीका यही है कि आप होम रेमेडीज़ का जो है ना इस्तेमाल करें, और इंशाल्लाह इनसे फ़र्क भी पड़ता है। घर की बनी हुई चीज़ होती है, साफ़ सुथरी भी होती है। तो इसी से रिलेटेड मैं आज रेमेडी लेकर आई हूँ। अगर आपकी खांसी ना रुके, अगर पुरानी खांसी भी है तो वो भी इससे दूर हो जाती है। अगर किसी की खांसी ना रुक रही हो तो 2 सेब के छिलके को 1.5 कप पानी में इतना पकाएं कि आधा कप पानी रह जाए। इसमें 1 चम्मच शहद के मिक्स कर लें और इतना गर्म हो कि आप इजीली पी सकें। ये ना हो कि ज़्यादा गर्म हो जाए और आपको प्रॉब्लम हो फिर आपसे, ताकि ये ना पिया ना जाए। इसका इस्तेमाल 3 दिन लगातार करें, इंशाल्लाह आपको फ़र्क पड़ेगा। को लेके दूसरी रेमेडी है, इससे भी आपकी खांसी दूर हो जाएगी। अगर पुरानी खांसी हो वो भी दूर हो जाएगी। अनार का ताज़ा छिलका ले लें और इसे आग पर रख कर जला लें। जब ये जल जाए तो इसको एहतियात से उतारें ताकि ये बिखरे ना। इसका सफ़ूफ तैयार कर लें। सफ़ूफ का 20वां हिस्सा लाहौरी नमक में मिला लें। मसलन सफ़ूफ अगर 20 ग्राम है तो लाहौरी नमक 1 ग्राम पिसा हुआ मिलाएं। जब खांसी का दौरा ख़त्म हो जाए तो इस सफ़ूफ को वैसे भी चाट लिया करें। चंद बार अमल करने से इंशाल्लाह आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। आजकल तो अनार का सीज़न है और अनार भी बहुत प्यारे प्यारे आए हुए हैं, तो अनार का इस्तेमाल करें। वैसे भी अनार खून बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा फल है और लाहौरी नमक भी मार्केट में इजीली अवेलेबल है। और कोई ऐसी चीज़ नहीं है इन दोनों रेमेडी में कि आपको जो है मुश्किल हो मार्केट से लेने में, और आप इसका इस्तेमाल करें और मुझे इसका रिव्यू दीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।